दोस्तों, यदि आपका बच्चा 1 साल से बड़ा है और उसको सर्दी खांसी हो गई है, तो एक आसान सा घरेलू उपाय मैं आपको बताता हूँ। इसको देने से बच्चे की सर्दी खांसी में तुरंत फायदा होता है। आप थोड़ा सा अदरक, काली मिर्च, लौंग और थोड़ा सा गुड़, थोड़ी थोड़ी सी मात्रा सबकी लीजिए। इनको अच्छे से पीस लीजिए और 1 गिलास पानी में ये सारी चीजें डालकर अच्छे से उबाल लीजिए। जब ये ठंडा हो जाए, ठंडे होने के बाद में हल्का सा कुनकुना आप दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और रात को अपने बच्चे को दीजिए। आप देखेंगे कि आपके बच्चे की सर्दी खांसी बिना किसी दवाई के घर पर ही ठीक हो जाएगी। जय हिंद।